بسم الله الرحمن الرحيم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا صدق الله العلي العظيم Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. To recap, pichle hafte jo hai Ms. Sara Malkani had continued or started the lecture on professional ethics aur aaj hum us pe continue karke conclude bhi karenge jis cheez pe main aap sab attention lana chahunga sahi जिस चीज पे मैं आप सब लोग की अटेंशन लाना चाहूंगा वो होगी हमारी जो पाकिस्तान लीगल प्रैक्टिशनर्स एंड बार काउंसिल्स के जो रूल्स हैं 1976 के वैसे तो रूल्स बहुत वसी हैं बट आई वुड लाइक टू इनवाइट योर अटेंशन टू चैप्टर 12 बिकॉज चैप्टर 12 इज द चैप्टर जिसमें हमारे प्रोफेशनल एथिक्स का तस्करा है डिटेल में है And I think all those looking to practice in Pakistan must have a read of this. And you will be pleasantly surprised ke kitne detail mein ye rules banaye gaye hain. And I think you will also find jis kisam ki hume complaints aa rahi hain respective provincial bar councils mein ke ye jo professional ethics ka chapter hai hum logo हम एडवोकेट्स इसमें कम तरजीह दे रहे हैं या इसको पढ़ नहीं रहे हैं ऑफ कोर्स आई से दिस विथ रेफरेंस टू अ वेरी वेरी स्मॉल माइनॉरिटी बट नॉनदलेस इन टीचिंग दिस बार कोर्स आई थिंक इट इज इम्पेरेटिव कि ये एथिक्स का जो है चैप्टर शुड बी टॉट एज ऑल ऑफ यू नो हु आर फॉलोइंग अस फॉर द लास्ट फोर वीक्स इन द कंडक्ट ऑफ दिस कोर्स ये कोर्स जिस तरह डिजाइन किया गया है उसी तरह किया गया है जिस तरह बैरिस्टर्स का कोर्स इंग्लैंड एंड वेल्स और दूसरे ममालिक में पढ़ाया जाता है जिसको बार वोकेशनल कोर्स कहते हैं प्रोफेशनल डिग्री और जो लोग हमें आज ज्वाइन कर रहे हैं बार के कोर्स में कानून नहीं पढ़ाते कानून को आर्ग्यू करना उसको प्रेजेंट करना उसको ड्राफ्ट करना वो आपको सिखाते हैं एंड अ फंडामेंटल पार्ट ऑफ दैट इज ऑल्सो योर प्रोफेशनल एथिक्स सो वंस अगेन आई इन्वाइट योर अटेंशन टू चैप्टर 12 एंड द चैप्टर इज कॉल्ड कैनन्स ऑफ प्रोफेशनल कॉन्डक्ट एंड एटिकेट ऑफ एडवोकेट्स एक बुनियादी चीज शुरू में आपको ये कहूंगा कि हर एडवोकेट की चार ड्यूटीज होती हैं एज पर दीज कैनन्स ऑफ professional conduct and etiquettes ek to conduct with regard
टू अदर एडवोकेट्स, आप अपने दूसरे एडवोकेट्स के साथ आपको किस तरह पेश आना है. सेकेंडली, योर कॉन्डक्ट विथ योर क्लाइंट्स. You must understand that your role is an essential part of the administration of justice. और जो clients आपके पास आके कहते हैं कि ये case जितवा के दो, it is not your duty to do that. So this chapter, among other things, when it talks of your conduct with regard to clients, covers those types of eventualities as well, where someone is waiting to pay you a legal and professional fee, लेकिन उसको guarantees चाहिए, उसको guaranteed outcomes चाहिए. थर्ड विल बी योर ड्यूटी टू द कोर्ट. अब वैसे तो यहां माशाल्लाह प्रैक्टिशनर्स बहुत बैठे हैं, बट एट सर्टन टाइम्स वी फॉरगेट, एंड आई इंक्लूड माई सेल्फ इन दैट लिस्ट. जब हम तैयारी करके केसेस जाते हैं तो वी कैन एंड ऑफ्टन डू, ऑल्दो वी शुड नॉट, गेट इन टू एन ऑल्टरकेशन और एन आर्ग्यूमेंट विथ a fellow counsel in front of the court. Sometimes we forget our duty to the court, which is primarily to assist the court, not to win the case for the client or win the argument of the day. So, teesri duty hai, the duty to the court. Chauthi, conduct with regard to the public. Abhi badi interesting baat hai mere bhaiyon aur behno, that all of us have a separate duty even in the manner in which we conduct ourselves with the public. And this chapter 12 of our Bar Council Legal Practitioners Rules jo hai, hame kehta hai ki hame ek taur tarike se public ke samne bhi pesh aana padega ya chahiye. I start with our conduct with regard to other advocates. सेक्शन 134 से हम शुरू करेंगे, क्योंकि सेक्शन 134 से 12वां चैप्टर शुरू होता है. एंड आई रीड, इट इज द ड्यूटी ऑफ एवरी एडवोकेट टू अपहोल्ड एट ऑल टाइम्स द डिग्निटी एंड हाई स्टैंडिंग ऑफ हिज प्रोफेशन एज वेल एज हिज ओन डिग्निटी एंड हाई स्टैंडिंग एज ए मेंबर देयर ऑफ. तो तीन इसके पहलू हैं, दो या तीन इसके पहलू हैं. पहले तो आपको, it is your duty to uphold at all times the dignity and high standing of this profession. Ab, according to the statute books, your role in society as advocates, when you don this black coat, is very different from other professionals. You have to conduct yourselves in a manner which is in keeping with the dignity of this profession. Main aapko ek baat bataun ke शुरू में जब ये बैरिस्टर्स का प्रोफेशन शुरू हुआ था बरतानिया में, तो हमें सिखाया जाता है और बताया जाता है कि जो रोब्स पहनते थे वकील, जिनको वहां बैरिस्टर्स कहते हैं, कोर्ट गोइंग वकीलों को, जो रोब्स गाउन्स पहनते थे, उसके पीछे एक बेसिकली एक पॉकेट जैसी होती थी, यानी इस तरह वो शेप्ड थी, कि इतना डिग्निफाइड था ये प्रोफेशन के ट्रेडिशनली वकील अपनी फीस भी जो है मांगता नहीं था. क्लाइंट जो है would think that the work performed and the legal services provided by this professional are such that he would was supposed to at least symbolically place the legal and professional fee at the back of his gown. So I think keeping in mind these traditions, aajkal ke zamane mein hame ye examples obviously irrelevant lagenge, but jo cheez irrelevant kabhi nahi honi chahiye wo ye hai ki ek to aapka profession jo hai एक हाई डिग्निटी और हाई स्टैंडिंग का प्रोफेशन है, और इस प्रोफेशन में आपको एज पर सेक्शन 134 अपनी भी डिग्निटी रखनी है एंड अपनी भी हाई स्टैंडिंग एज ए मेंबर ऑफ सोसाइटी रखनी है. इन एवरी सोसाइटी एवरी टाइप ऑफ प्रोफेशनल हैज डिसएग्रीमेंट्स. व्हेन वी हैव डिसएग्रीमेंट्स एज एडवोकेट्स, वेदर इट इज विथ आवर नेबर, वेदर इट इज विथ आवर लैंडलॉर्ड, मे बी फॉर नॉन पेमेंट ऑफ रेंट, maybe for default in payment of 1 month's rent, we must conduct ourselves in a manner that is in keeping with the dignity of this profession. Aap ye yaad rakhiye ki aapke paas ek advantage hai jo dusre professions mein nahi hai, aur wo ye hai ki aapke paas ek powerful, ek robust bar council hai.
पाकिस्तान बार काउंसिल के लेवल पे और प्रोविंशियल बार काउंसिल्स के लेवल पे, चाहे वो पंजाब, सरहद, सिंध, बलूचिस्तान की हो, दीज बार काउंसिल्स आर वेरी एक्टिव. आप लोग देखते हैं कितनी कितनी हॉटली कंटेस्टेड आपके नुमाइंदों की इलेक्शंस होती हैं. दे आर गेटिंग इलेक्टेड टू रिप्रेजेंट यू, टू डू समथिंग फॉर यू. इट्स डिफरेंट फ्रॉम लेट्स से जो हमारे दूसरे प्रोफेशनल्स हैं, चार्टर्ड अकाउंटेंट्स, उनकी भी एक बॉडी इलेक्ट होती है. लेकिन आपका रोल, आपका कोर्ट का रोल और आपकी बार काउंसिल्स का रोल उनसे हटके है एंड इन मेनी वेज उनसे ऊपर है एक दर्जे में, इन टर्म्स ऑफ हाउ इफेक्टिव यू कैन बी. सो एक हाई स्टैंडिंग है इस माशरे में. I read section 135. An advocate shall not solicit professional employment by advertisement or by any other means. This clause shall not be construed as prohibiting the publication or use of ordinary professional cards, nameplates or conventional listings in directories so long as the information contained therein is limited to professional and academic qualifications and public offices currently held. अब ये कहा बात, क्या बात की जा रही है मेरे भाइयों और बहनों. We are not supposed to advertise our profession. अमरीका में करते हैं. अमरीका में अगर आप वहां के लोकल टीवी चैनल्स देखें तो इतना embarrassing हो जाता है कि हर दूसरा इश्तेहार लोकल टीवी चैनल्स में वकीलों का ही होता है. मुझे केस दीजिए, फेटल एक्सीडेंट हुआ है, किसी ने बदतमीजी की, किसी ने आपको गाली, मैं आपको कोई फीस चार्ज नहीं करूंगा, ये मेरा नंबर है, ये मेरा दफ्तर है, ये मेरे इतने एसोसिएट्स हैं और मैं जो है हमेशा केसेस जीतता हूं, ये मेरी परसेंटेज ऑफ विनिंग केसेस है. हमारे रूल्स, बर्तानिया में बैरिस्टर्स के रूल्स, इसको गलत समझते हैं. इसको गलत इसलिए समझते हैं कि वो कहते हैं कि हम लोग सेल्समैन नहीं है कि हम अपना दर्जा गिराएं और दर दर फिरते रहें और अपने आप को यू पेश करें. ऑफकोर्स अमेरिका में राइटली और रॉन्गली, पर वहां के वकीलों की वजह से या वहां के ये रूल ना होने की वजह से अवाम में उनके कुछ वकीलों को एम्बुलेंस चेसर कहते हैं, कि जहां भी वहां वकील को एक एम्बुलेंस का सायरन और बत्ती नजर आ जाए तो वो वकील अपनी गाड़ी उस एम्बुलेंस के पीछे लगा देता है कि जैसे ही वो इमरजेंसी में पेशेंट उतरेगा तो वो उसके साथ सेल्फी खिंचवाएगा और उसको अपना नेम कार्ड देगा या उसके घर के किसी फैमिली मेंबर को अपना नेम कार्ड देगा. बोलेगा याद रखना मैं कौन हूं, ये मेरा नंबर है, करीब रहता हूं और तुम्हें ये केस जीत के बताऊंगा, और उस गाड़ी का नंबर प्लेट बता दो जिसने तुम्हें मारा है आज रोड क्रॉस करते हुए. सो उनको एक एम्बुलेंस चेसर की तोहमत आ गई, जिससे जनरली स्पीकिंग वकीलों का भी नाम खराब हुआ है. आई एम नॉट सेइंग कि वो वकीलों को, अमेरिका के वकीलों को जिम्मेदारी लेनी चाहिए हम सब के कॉन्डक्ट के लिए, नहीं. बट वॉट आई एम ट्राइंग टू कन्वे टू यू इज दैट वी आर नॉट परमिटेड स्ट्रिक्टली स्पीकिंग टू एडवर्टाइज. मैं आपको ये भी कहूं कि क्योंकि अब ये प्रोफेशन इतना बढ़ चुका है, हर साल ग्रेजुएट्स लॉ के आ रहे हैं हमारे प्रोफेशन में और आने चाहिए, तो बहुत से लोग ऐसा फील करते हैं कि अब हमें परमिशन दे देनी चाहिए टू बी एबल टू मार्केट आवर स्किल्स, आवर प्रोफेशनल एक्सपर्टीज. बट अनलेस एंड अंटिल रूल 135 इज अमेंडेड और डिलीटेड, वी आर नॉट परमिटेड टू डू दैट. एक और चीज, या ये भी कहा गया है कि आपको प्रोफेशनल डायरेक्टरीज में अपना नाम देना टोटली परमिसेबल. जो आपके अपने प्रोफेशंस की डायरेक्टरियां हैं, आपकी बार काउंसिल्स की डायरेक्टरियां शाया होती हैं, हर साल होती हैं, आपसे आपका नाम पूछा जाता है, आपका एड्रेस दफ्तर का पूछा जाता है, होम एड्रेस, कॉन्टैक्ट डिटेल्स, ईमेल एड्रेसेस, सो ऑन एंड सो फॉर्थ, दैट इज ऑल परमिसेबल. वॉट इज नॉट परमिसेबल इज दैट यू डिस्प्ले योर क्वालिफिकेशंस ऑन साइन बोर्ड्स. एंड दिस इज समथिंग दैट आई थिंक यहां जो इलेक्टेड मेंबर्स बैठे हैं और जो फ्यूचर के होंगे, जो सुन रहे हैं, उनको भी ये सोचना चाहिए कि हम जो इलेक्शंस में भी कार्ड्स पब्लिश करते हैं, इलेक्ट्रिसिटी
पोल्स पे हमारे पोस्टर लगे हुए होते हैं, वोट फॉर एक्स वाई एंड जेड फॉर जनरल सेक्रेटरी, प्रेसिडेंट, मैनेजमेंट कमेटी, सो ऑन एंड सो फोर्थ. दैट प्रैक्टिस शुड ऑल्सो बी स्टॉप्ड बिकॉज इट क्लियरली गोज अगेंस्ट वॉट दिस रूल इज सेइंग. अगर आप अपनी प्रोफेशनल एक्सपर्टीज भी इस तरह एडवर्टाइज नहीं कर सकते तो मैं समझता हूं आपके अपने प्रोफेशन की डिग्निटी भी इलेक्ट्रिसिटी पोल्स के खंभों पर नहीं लगानी चाहिए. दिस इज एब्सोल्युटली रॉन्ग. अनदर थिंग यू पीपल विल नोटिस दैट देर आर पर्सन्स हु फाइंड इट परफेक्टली परमिसेबल कि आप अपनी गाड़ियों एंड मोटरबाइक्स के नंबर प्लेट्स पे ऊपर लिख दें एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट, एडवोकेट हाई कोर्ट, फॉर्मर असिस्टेंट एडवोकेट, सो ऑन एंड सो फॉर्थ. इफ यू इंटरप्रेट दिस रूल स्ट्रिक्टली, दैट इज नॉट अलाउड. आई कम टू रूल 136 नाउ. एंड इन 136 आपको ये बेसिकली कहा जाता है कि भाई देयर शुड बी नो सोलिसिटिंग ऑफ एम्प्लॉयमेंट either directly or indirectly. इसका क्या मतलब है, पढ़ता हूं. An advocate shall not employ any other person to solicit or obtain professional employment, nor remunerate another person for soliciting or obtaining professional employment for him, nor shall he share with an unlicensed person any compensation arising out of or incidental to his professional employment. देखिए मेरे भाइयों और बहनों, when you come into this profession, the lines जो पहले क्लियरली खींची हुई थी अब वो थोड़ी ब्लर हो गई हैं. जो लाइन्स ब्लैक एंड व्हाइट में थी अब वो ग्रे होती जा रही हैं, और ग्रे होने के बाद वो मिटती जा रही हैं. वो क्या हैं वो लाइन्स? एक तो एडवर्टाइजमेंट की मैंने आप बात की, अब ये यहां आपको कह रहा है कि भाई आप एज एन एडवोकेट अपने किसी और प्रोफेशनल को, किसी और फर्द को, या हम जिस तरह कहते हैं आप किसी पंटर को नहीं लगा सकते कि भाई जाओ मेरे लिए काम ढूंढ के लाओ. मेरे लिए काम ढूंढ के लाओगे तो इतनी फीस मेरी, उतनी फीस तुम्हारी. दिस इज ऑल्सो रॉन्ग. इन सर्टन कंट्रीज इट इज परमिसिबल, इन फैक्ट इट इज इनकरेज्ड. वहां उसको कहते हैं फाइंडर्स फी. मैं काम ढूंढ के ला रहा हूं, आप काम कर रहे हैं, मेरी फीस इसमें इतनी है और आपकी फीस फॉर योर प्रोफेशनल एक्सपर्टीज इतनी है. एसेंशियली इफ दैट इज परमिटेड आई वुड बी ऑब्टेनिंग अ कमीशन फॉर फाइंडिंग वर्क. इन अमेरिका इन सर्टन अदर ज्यूरिसडिक्शंस इट इज परमिसिबल, यहां इट इज नॉट परमिसिबल आइदर डायरेक्टली और इनडायरेक्टली. डायरेक्टली अगर आप खुद किसी को कहें भाई मेरे लिए काम ढूंढ के लाओ और इसके तुम प्रोफेशनल बन जाओ, और इनडायरेक्टली कि कोई आपके पास ले आए और आप कहें भाई ये तुम्हारी फीस है. देखिए बहुत सी ऐसी एलिगेशंस होती हैं जो नए एडवोकेट्स हैं उनको पता ना हो, लेकिन जो सीनियर एडवोकेट्स हैं हमारे लिसनर्स में से उनको पता होगा कि हुकूमती डिपार्टमेंट्स में ये बहुत होता है, यूटिलिटी कंपनीज में जो हुकूमत की ये बड़ा होता है, जहां लोग कहते हैं कि भाई हमें इनके पैनल पे आना है. जब आपका नाम पैनल पे आता है, तो जब मैंने वकालत शुरू की थी तो एक यूटिलिटी कंपनी में मेरा नाम आया था पैनल पे, या आई थिंक शायद कोई नेशनलाइज्ड बैंक था, तो मुझे पता चला कि मेरे से पहले 1700 और वकीलों का भी उस पर नाम था. तो मैंने बोला मुझे काम कैसे मिलेगा. नाउ इट इज नॉट अनकॉमन फॉर इन हाउस काउंसिल्स टू सजेस्ट टू एन एडवोकेट कि भाई साहब मैं तुम्हें साल के इतने केसेस दूंगा, इसमें मेरी कमीशन कितनी है. दिस इज वॉट दिस पर्टिक्यूलर सेक्शन इज रिफरिंग टू. या तो आप उसको कहें कि मैं अपने इनवॉइस में फाइंडर्स फी लिख के आपको दूंगा, जो उसको परमिटेड नहीं होगी एज पर हिज कॉन्ट्रैक्ट ऑफ एम्प्लॉयमेंट. तो इसेंशियली आपको 136 वाले सेक्शन में यह कहा जा रहा है इन योर कॉन्डक्ट विद रिगार्ड टू अदर एडवोकेट्स कि आप किसी और एडवोकेट को नहीं लगा सकते, या किसी और अनलाइसेंस प्रोफेशनल को या अनलाइसेंस पर्सन को भी नहीं लगा सकते कि आपके लिए काम ढूंढ के लाए. अब हम आते हैं सेक्शन 137 पे, जो एक बहुत बेसिक बात है, बट समटाइम्स वी कैन फॉरगेट दिस, एंड दिस इज इंपॉर्टेंट इफ वी आर टू फॉलो दीज रूल्स.
सेक्शन 137 में कहता है कि एन एडवोकेट शल नॉट कम्युनिकेट अबाउट अ सब्जेक्ट ऑफ द कॉन्ट्रोवर्सी विथ अ पार्टी रिप्रेजेंटेड बाय एन एडवोकेट इन द एब्सेंस एंड विदाउट द कंसेंट ऑफ सच एडवोकेट. दो वकील हैं एक केस में टिपिकली, मैं एक तरफ दूसरी तरफ कोई और वकील. उस वकील की गैर मौजूदगी में मुझे उसके क्लाइंट से बात करने की कोई इजाजत नहीं है, ना मुझे करनी चाहिए. अब उस ऑपोजिट वकील की एब्सेंस में अगर करनी चाहिए तो उसकी परमिशन से करनी चाहिए, और अगर करनी चाहिए तो प्रेफरेबली उसकी प्रेजेंस में करनी चाहिए. वी नाउ मूव ऑन टू 139, विल स्किप 138. ए क्लाइंट्स प्रॉफर ऑफ असिस्टेंस ऑफ एडिशनल एडवोकेट शुड नॉट बी रिगार्डेड एज एविडेंस ऑफ वॉन्ट ऑफ कॉन्फिडेंस बट द मैटर शुड बी लेफ्ट टू द डिटर्मिनेशन ऑफ द क्लाइंट. ये कहा क्या जा रहा है? इसेंशियली देर विल बी टाइम्स इन योर प्रोफेशनल प्रैक्टिस जब आप आर्ग्यू कर रहे होंगे, अभी भी मेरे साथ होता है कि यू आर आर्ग्यूइंग अ केस और आपको क्लाइंट कहता है कि सुमर साहब इफ यू डोंट हैव एनी ऑब्जेक्शन, आपसे ज्यादा एक सीनियर एडवोकेट हैं, मैं अगर उनको भी इस केस में इंगेज कर दूं तो आपको कोई ऑब्जेक्शन तो नहीं होगी. नाउ व्हाट इज दिस रूल सेइंग? द लॉ मेकर्स हैव सेड इन फ्रेमिंग दिस रूल कि अगर आपको कोई क्लाइंट ऐसा कहे तो आप ये मत समझें कि आपकी एक्सपर्टीज में कोई खामी है. आप ये मत समझिए, ये डिटर्मिनेशन क्लाइंट की है. दैट द क्लाइंट डिसाइड. यू डू नॉट टेक दिस एज ए लैक ऑफ कॉन्फिडेंस ऑफ द क्लाइंट इन योर एबिलिटीज. लेकिन आगे ये जरूर कहा जाता है कि अगर आपको कहा जा रहा है कि पहले इस केस में कोई वकील मैंने किया है, आप भी आ जाएं क्योंकि आप ज्यादा सीनियर हैं, वो वकील जो है वो उससे तारीखें नहीं लग रही हैं, उसको रिलीफ नहीं मिल रही है, मैंने जूनियर वकील कर दिया, आप ज्यादा सीनियर है, वट एवर द रीजन में भी, अगर आप बाद में आ रहे हैं सुपरसीड कर रहे हैं या सिर्फ कोर्ट को असेस करेंगे, वो अपना वकालत नामा विद्रॉ नहीं कर रहे, तो सबसे पहले आपकी मॉरल ड्यूटी ये है कि आप उस पहले वाले वकील से पूछें कि आपको अपनी लीगल एंड प्रोफेशनल फीस मिली है कि नहीं. दीज आर द गाइडलाइंस दैट इफ यू आर सुपरसीडिंग एन एडवोकेट. नाउ रिमेंबर दिस रूल इज अबाउट योर कॉन्डक्ट एंड योर रिलेशनशिप विद अदर एडवोकेट्स लाइक दोज प्रेजेंट इन दिस रूम. अगर मुझे कोई सुपरसीड कर रहा है और मैं एक साल से मुसलसल कोशिश कर रहा हूं रिलीफ लेने के लिए एंड दैट क्लाइंट हैज नॉट पेड मी माई फीस एंड ऊपर कोई और वकील आता है जो सुपरसीड करता है, इट इज नॉट इन द डिग्निटी ऑफ दिस प्रोफेशन दैट आई नो द वे आई वुड हैव बीन ट्रीटेड. सो एज ए सबसिक्वेंट एडवोकेट, अ लेटर एडवोकेट, यू शुड ऑलवेज आस्क कि भाई आपको आपकी फीस मिली है कि नहीं, एंड प्रेफरेबली आप वो ब्रीफ एक्सेप्ट मत करें इफ द अर्लियर एडवोकेट हैज नॉट बीन पेड हिज लीगल एंड प्रोफेशनल फीस. अब हम आते हैं एक और ही बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट पे, उसको समझना बहुत जरूरी है, और वो है कि क्लाइंट्स नॉट एडवोकेट्स आर द लिटिगेंट्स. क्लाइंट है लिटिगेंट. लिटिगेंट वो होता है जिसका मसला है कोर्ट में, लिटिगेंट वो होता है जो डिस्प्यूट लाता है कोर्ट में. डिस्प्यूट लिटिगेंट का है, क्लाइंट का है, डिस्प्यूट एडवोकेट का नहीं है. इफ ऑल ऑफ अस इन दिस रूम एंड दोज लिसनिंग रिमेंबर दिस, तो वी विल स्टॉप इंटरप्टिंग फेलो एडवोकेट्स इन कोर्ट. दे विल नॉट बी ए कॉज फॉर एनी altercation between two advocates in the court. आप एक दूसरे को interrupt नहीं करेंगे और बदतमीजियां भी नहीं होंगी. Let me read the rule first. Whatever may be the ill feeling existing between clients, it should not be allowed to influence advocates in their conduct and demeanor towards each other or towards the parties in the case. अब जितनी भी ill feeling है clients के बीच में, ये खासतर मैंने देखा है family cases में होता है, कस्टडी ऑफ चिल्ड्रन के केसेस में होता है, डिवोर्स केसेस में होता है, फैमिली की प्रॉपर्टीज के केसेस में होता है, और ये नहीं कि कंपनी लॉ के केसेस में नहीं होता जहां दो शेयर होल्डर लड़ रहे हैं प्रॉपर्टी पे कंपनी की, जरूर होता है.
लेकिन टिपिकली द टेम्परेचर्स आर फार ग्रेटर इन अ फैमिली कोर्ट केस जहां बच्चों की कस्टडी की बात होती है. नाउ दिस रूल इज टेलिंग अस कि भाई जो भी इल फीलिंग हो एग्जिस्टिंग बिटवीन दोज पार्टीज डोंट सब्स्टिट्यूट योर रोल विद दैट ऑफ द क्लाइंट. उनका झगड़ा अलग है, आपका काम है कोर्ट को असिस्ट करना. आई रीड ऑन. ऑल पर्सनल क्लैशेज बिटवीन एडवोकेट्स शुड बी स्क्रूप्यूलसली अवॉइडेड. ये स्क्रूप्यूलसली का क्या मतलब है? एज ए रूल यू मस्ट अवॉइड ए क्लैश बिटवीन अदर एडवोकेट्स और विथ अदर एडवोकेट्स. आई थिंक एवरीबॉडी इन दिस रूम मस्ट हैव विटनेस्ड टू एडवोकेट्स क्लैशिंग एंड दिस इज मोस्ट अनफॉर्चुनेट. इट इज मोस्ट अनफॉर्चुनेट बिकॉज वी टेंड टू फॉरगेट that the clients are the litigants and not us. We should hang our coat and sit in the bar rooms like this one and invite each other to tea and samosas and forget what happened in the court. In the trial of a cause, it is indecent to allude to the personal history or the personal peculiarities and idiosyncrasies of advocates appearing on the other side. ये कहा क्या कहा जा रहा है? इस अंग्रेजी में इसेंशली ये कहा जा रहा है कि भाई मैं बैठा हूं, सामने मेरे दोस्त बैठे हैं, वो मेरी पर्सनल चीजें जानते हैं, मैं उनकी पर्सनल चीजें जानता हूं, साथ हमने LLB की थी, मुझे पता है वो या उसको पता है मैं कितने सिगरेट पी लेता हूं एक मिनट में या 10 मिनट में, उसको मेरी पर्सनल हैबिट्स का पता है, मेरी पर्सनल जोक्स का पता है, मेरी प्राइवेट लाइफ का पता होगा. पर्सनल यू नो थिंग्स आर नोन. We spend our entire life in these bar rooms. This rule tells us, जब आप एक अदालत के सामने डायस पे खड़े हैं, आप मेरी कोई पर्सनल बात नहीं करेंगे एक जज के सामने टू मेक मी लुक लाइक अ फूल और टू बिलिटल मी और टू प्रेजडिस द जज अगेंस्ट मी. अगर आपने कह दिया सर ये तो रात को 4 बजे आए थे शादी से, इनको क्या बताने हो, तो ब्रीफ भी नहीं देखी होगी, मैं आपको उनका केस बताता हूं. अब जज को तो नहीं पता था आप दोनों के साथ उसी मेहंदी में बैठे हुए थे, लेकिन आपने क्या किया? यू थ्रू आउट ए स्टेटमेंट टू प्रेजडिस द इंटायर कोर्ट रूम एंड प्रिंसिपली द जज टू कन्वे व्हाट टू हिम? टू कन्वे टू हिम के दूसरा बंदा जो है तैयारी से ही नहीं आया. वेरी ऑफन वी विल फाइंड कि कोई किसी की प्राइवेट बात या पर्सनल जोक कह देगा. वंस आई वॉज इन द हाई कोर्ट इन क्वेटा और शुरू में ही की वकालत थी, तो एक वहां सीनियर एडवोकेट खड़े हुए थे, उनके पास बहुत सारी फाइल्स थी एंड ही इज अ वेरी गुड ह्यूमन बीइंग एंड अ गुड प्रैक्टिशनर. तो जब उनका एक और केस आ ही रहा था, वो अपनी फाइल उठा रहे थे, तो पहले वकील डायस पे पहुंच गए और उन्होंने जब वो फाइल उठा रहे थे, क्योंकि काफी फाइलें थी, तो उन्होंने जज को एक डिविजन बेंच थी, जज साहब को कह दिया सर आपने इनको मुबारकबाद नहीं दी, ये तो तीसरी शादी कर रहे हैं अभी. कोर्ट रूम में एक लाफ्टर हो गया, जज साहब भी मुस्कुराए. अब व्हाट डिड दिस पर्सन डू? मे बी ही इंटेंडेड इट इनोसेंटली, बट एसेंशियली व्हाट ही वाज सेइंग इज और ट्राइंग टू कन्वे इज कि ही इज टू बिजी टू हैव प्रिपेयर्ड फॉर दिस ब्रीफ. सो दिस रूल इज टेलिंग अस to avoid your personal jokes, your personal remarks, keep them out of the courtroom. वो अलग बात है, कुछ बड़े अच्छे advocates होते हैं who have a very good ability to laugh at themselves. वो अपना ही मजाक खुद ही उड़ा लेते हैं. That is something different. I come to rule 141. No division of fees with any person for legal services is proper except with another advocate based upon the principle of division of work as expressed in the agreement between the advocates. अब देखिए पहले हमने एक रूप पढ़ा in our relationship with each other as advocates कि मुझे कोई आगे पंटर नहीं भेजना अपने लिए काम पकड़ने के लिए. ये गलत है. मुझे किसी को ये नहीं कहना तुम बस काम पकड़ के लाओ मैं तुम्हें कमीशन देता रहूंगा. नहीं, वो अलाउड नहीं है, चाहे वो लाइसेंस्ड वकील हो या अनलाइसेंस्ड कोई और पर्सन हो. लेकिन इस रूल में बड़ी खूबसूरती से आपको ये बताया जा रहा है कि आप एक और वकील के साथ अपनी फीस डिवाइड कर सकते हैं और करनी चाहिए.
based on the usul and the principle of division of work as expressed in the agreement. मैं क्रिमिनल वकील एज सच नहीं हूं, मैं दूध क्रिमिनल प्रैक्टिस करता हूं, लेकिन अगर कोई क्रिमिनल काम आए तो एक मॉरल ऑब्लिगेशन बनती है कि मैं एक क्लाइंट को बताऊं, देखें जी ये मेरी एरिया और एक्सपर्टीज नहीं है, लेकिन अगर क्लाइंट के मैं और सिविल काम भी कर रहा हूं, कहता नहीं फिर आप ढूंढिए वकील, या आप ड्राफ्ट कीजिए, या ये सिर्फ बेल है आप आर्ग्यू कर लीजिए, या दूसरा वकील कहता है कि सर वेस्ट ऑन द डिविजन ऑफ वर्क लेट्स स्प्लिट द फीस, उस पर आप लोगों को कोई रोक नहीं है एंड दैट इज अ गुड थिंग. लेकिन बाहर जाके अगर आप किसी को इस मिशन पे लगाएंगे कि सिटी कोर्ट में बैठ जाओ और जो भी कैदी आए उसको बस मेरे कार्ड बांटते रहना और उसको मुझे काम दिलवा देना और मैं तुम्हें मंथली तुम्हें तुम्हारी एक सैलरी दूंगा, दिस इज नॉट परमिसिबल एंड फॉर गॉड सेक डोंट डू इट. अब हम आते हैं कॉन्डक्ट विद रिगार्ड टू क्लाइंट्स. तो फर्स्ट वी हैव कवर्ड जनरली स्पीकिंग आर कॉन्डक्ट विद रिगार्ड टू अदर एडवोकेट्स. नाउ लेट्स टॉक अबाउट द सेकेंड एस्पेक्ट, वॉट शुड बी एथिकली आर कॉन्डक्ट विद रिगार्ड टू आवर क्लाइंट्स. Rule 145, an advocate shall not acquire an interest adverse to a client in the property or interest involved in the case. इसके बाद ये तीन rules हैं, मैं इनको एक साथ पढ़ लेता हूं क्योंकि एक बुनियादी principle है इसमें. An advocate shall not accept employment adverse to a client, to a former client, relating to a matter in reference to which he has obtained confidential information by reasons of or in the course of his employment by such client. Or per rule 147, an advocate shall not accept professional employment without first disclosing his relation, if any, with the adverse party and his interest, if any, in the subject matter of such employment. ये तीनों रूल में एक कॉमन थ्रेड चल रही है. वो कॉमन चीज क्या है कि देखिए कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट का एक प्रिंसिपल होता है. एक तो आपके पास क्लाइंट आता है, लेट्स से कोई फैमिली केस है, आप पार्टीज नेम पूछते हैं, टिपिकली दो पार्टीज होती है, हस्बैंड एंड वाइफ. अगर आपकी या आपके किसी घर में आपकी बेगम साहिबा या शौहर की या किसी और की दोस्ती या रिश्तेदारी है विथ समबडी ऑन द अदर साइड एंड यू हैव कॉन्फिडेंशियल इंफॉर्मेशन, और If you are related to somebody जिनके खिलाफ ये मुकदमा आएगा, let me put it this way, अगर आपके पास एक husband आते हैं किसी खातून के, कहते हैं मुझे डिवोर्स चाहिए, एंड आपकी रिश्तेदारी है विद द वाइफ, या आपके घर में किसी की रिश्तेदारी है विद द वाइफ, या आपके बच्चे उसी स्कूल में पढ़ रहे हैं और आपकी इतनी अच्छी दोस्तियां हो गई हैं, this issue is touching upon a matter of conflict of interest. If you are conflicted in representing this person, you should be honest enough to tell them ke dekhe ji main dusri party ko janta hu, ya maine dusri party ko mashwara diya hai, ya main dusri party ke bare mein aisi confidential information janta hu that I cannot conduct this case. Theek hai? So the lines can sometimes be blurred. खासकर ये पार्टनरशिप्स में होता है जहां दो लोग अपनी एक फर्म बना लेते हैं, दो से तीन या चार जितने भी लोग एक पार्टनरशिप फर्म में, अगर एक पार्टनर जो है वो कन्फ्लिक्टेड है तो क्या दूसरा पार्टनर कह सकता है कि भाई मैं फिर भी ये केस करूंगा क्योंकि मैं तो नहीं जानता दूसरी पार्टी को, आप जानते होंगे, आपकी घरवाली जानती होंगी, पर मेरा तो कोई इनसे लेना देना ही नहीं है. आई थिंक अल्टीमेटली दैट डिसीजन विल रेस्ट On your conscience. एक concept कहा जाता है, उसको कहते हैं Chinese walls, Chinese दीवारें, और ये concept अमेरिका से लिया जाता है, वहां इस्तेमाल काफी किया जाता है जहां बहुत बड़ी law firms होती हैं और जब कोई client आता है और सब partners एक दूसरे से पूछते हैं कि भाई मेरे पास ये नया काम आया है, नया client आया है, किसी को कोई कॉन्फ्लिक्ट तो नहीं है अगर मैं ये केस ले लूं, तो एक पार्टनर खड़ा होकर बोलता है सर मैंने तो इनके खिलाफ मुकदमा किया है, बल्कि कर रहा हूं,
इनकी एक कंपनी के लिए या किसी फर्द के लिए, तो फिर सबसे पहले ड्यूटी क्या होती है, क्लाइंट को ये बताना। फिर ये चाइनीज वॉल्स क्या हैं, इफ यू कैन कन्वे टू द क्लाइंट कि हमने अपने दफ्तर में ऐसी एक दीवारें खड़ी की हुई है कि उस पुराने केस में जितने भी हमारे एसोसिएट और पार्टनर काम कर रहे थे वो दीवार के इस तरफ नहीं आएंगे, उनसे कोई डिस्कशंस नहीं होंगी इस केस के बारे में, सो देन यू आर परमिटेड टू कंडक्ट दोज केसेस। बट अल्टीमेटली एज आई सेड, इट इज अ मैटर ऑफ योर ओन कॉन्शियंस, आपको ये फैसले अपने जमीर से करने पड़ेंगे और आए दिन ये फैसले आपको जरूर करने पड़ेंगे। एक मैं बात इधर करूं, ऑल्दो दैट इज टच्ड अपॉन अदरवाइज ऑल्सो, एक कॉन्सेप्ट शुरू हो गया है कि भाई ये वकील का जाती केस है, मैं वकील के जाती केस में वकील के खिलाफ मैं अपीयर नहीं हूंगा। देखिए, आपके बार काउंसिल के रूल्स आपको रोकते नहीं है कि किसी वकील के जाती केस में यू अपीयर फॉर ए लिटिगेंट टू सू दैट वकील, बट अल्टीमेटली एज ए मैटर ऑफ कर्टेसी हम लोग नहीं करते, कुछ करते भी हैं लेकिन कुछ नहीं करते। सो दैट इशू हैज टू बी सेपरेटेड फ्रॉम ऑल ऑफ दिस, वो कॉन्फ्लिक्ट वो आपके अपने पर्सनल कॉन्फ्लिक्ट हैं, नथिंग प्रिवेंट्स यू फ्रॉम द बार काउंसिल रूल्स टू एड्रेस दैट। एक बात जरूर कही गई है हमारे बार काउंसिल रूल्स में, इसमें मैं बाद में भी आऊंगा, मेबी वी कैन कवर इट नाउ, कि किसी वकील की बेवा का केस या यतीमों का केस वो आप लोगों को लाजमी फ्री में करना है। ये आप इसको भी नोट कीजिए, ठीक है, वकील के खिलाफ आने में आपको कोई रोक नहीं है लेकिन उनकी बेवाओं के लिए, उनके यतीमों के लिए वो केसेस आप फ्री में कंडक्ट कीजिए। एक चीज जो है बार बार इन रूल्स में अपीयर होती है और उसके हवाले से मैं आपको यह जरूर कहना चाहूंगा कि बार बार हमें कहा जाता है कि भाई द लीगल प्रोफेशन इज ए ब्रांच ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस एंड नॉट मेयरली ए मनी मेकिंग ट्रेड। अब क्या मतलब है इतनी ये फरफर अंग्रेजी में कहना कि दिस प्रोफेशन इज ए ब्रांच ऑफ द एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस, इसका मतलब यह है कि बेंच और आपका रोल ये एक एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस का रोल है, आप केस लाएंगे वो केस फैसला करेंगे, आप साफ सुथरा केस फॉरवर्ड लाएंगे तो साफ सुथरे फैसले भी हो सकेंगे, आप एक कंफ्यूज कॉन्वोल्यूटेड केस जानबूझकर बना के लाएंगे तो डिलेज भी होंगी। बट वी हैव टू रिमेंबर कि अल्टीमेटली जितनी जिम्मेदारी से हम अपने आप को कंडक्ट करेंगे उतनी जिम्मेदारी से फैसले भी आ सकेंगे, अदर थिंग्स बीइंग इक्वल। अब हम आते हैं एक और प्रोविजन पे, जिन जो लोग फेमिलियर नहीं हैं, जो सिविल प्रैक्टिस ज्यादा करते हैं वो इससे काफी दे विल बी फेमिलियर विद दिस। ये रूल कहता है, रूल 149, एन एडवोकेट शैल नॉट हिमसेल्फ और इन बेनामी परचेस एनी प्रॉपर्टी एट ए प्रोबेट फोरक्लोजर और जुडिशियल सेल इन एन ऑक्शन और प्रोसीडिंग इन विच सच एडवोकेट अपीयर्स एज ए पार्टी फॉर अ पार्टी नॉर शैल ही एक्सेप्ट द होल और पार्ट ऑफ द प्रॉपर्टी इन रिस्पेक्ट ऑफ विच ही हैड बीन एंगेज टू कंडक्ट द केस इन लियू ऑफ हिज रेम्यूनरेशन और एज ए रिवॉर्ड और बाउंटी। हम केसेस करते हैं, टिपिकली लेट्स से हम कर रहे हैं एक सूट फॉर एडमिनिस्ट्रेशन, प्रॉपर्टीज हैं विरसों में, वो ऑक्शन पे जाती हैं, ऑफिशियल असाइनी के पास ऑक्शन पे लगती हैं। ये रूल कह रहा है कि भाई अगर आपको अपनी फीस नहीं मिली आप इस प्रॉपर्टी से को खरीद करने की कोशिश मत कीजिएगा अपनी फीस निकलवाने के लिए, अगर किसी और केस में कोई प्रॉपर्टी ऑक्शन हो रही है आपके क्लाइंट की आप उसमें बिड मत कीजिएगा, आपका कोई हक नहीं है उसमें आने का, बिकॉज यू कैन नॉट एक्ट इन अ मैनर विच इज एडवर्स टू द इंटरेस्ट ऑफ योर क्लाइंट। बोली लग रही है या उम्मीद कर रहा है कि बोली लगेगी 2 करोड़ की, आप एज ए क्लाइंट सॉरी आप एज ए लॉयर 50 लाख से बोली शुरू करवाते हैं,
it is something that is adverse to the interest of the client. But even otherwise, you cannot attempt to obtain your fees in a public auction, in proceeds of probate, yani jahan virson ki jo properties hain wo distribute hui ja rahi hain. You have to stay aloof from all such proceedings. I come now also to another rule, which is the next one. So isi path ko touch karta hai, an advocate shall not commingle the property of a client with his own, and shall promptly report to the client the receipt by him of any money or other property belonging to such client. Aap, for instance, apne kisi padosi ke liye case kar rahe hain. Pata chalta hai ki bhai wo padosi jo hain, unke ek aur bhai hain, kuch behne hain, unki property mein aapke padosi ki jhagda ho raha hai. आपने किसी एक बहन के लिए केस किया, स्टे ऑर्डर ले लिया आपने उनके लिए, बाकी जो उनके बहन भाई हैं उनकी आपके क्लाइंट से नहीं बन रही. इश्यू क्या है कि भाई 5 हिस्से होने चाहिए इस प्रॉपर्टी के, आपके क्लाइंट के पास पैसे नहीं है या पैसे कम हैं. कैन यू स्टेप इन and buy your client's share? क्योंकि आप तो पड़ोसी है ना, अपनी दीवार तोड़ देंगे, आप उनका हिस्सा ले लेंगे, बाकी चार क्लाइंट्स जो उनके चार बहन भाई हैं उनको अपने पैसे मिल जाएंगे. ये रूल कहता है, जस्ट लाइक द अर्लियर रूल, कि आपको अपने क्लाइंट्स के प्रॉपर्टी के इंटरेस्ट से दूर रहना है. यहां और भी बात वाजे कर दी है कि आप अपनी प्रॉपर्टी उनकी प्रॉपर्टी से को मिंगल नहीं कीजिए, ठीक है. आप मत बीट कीजिए, आप मत, आपने आप जिस मकसद के लिए आए थे अपने एक पड़ोस की मदद, पड़ोसी की मदद करने के लिए, आप वो ही कीजिए. आर्ग्यू द केस इन कोर्ट, डू नॉट अटेम्प्ट टू परचेस दैट क्लाइंट्स शेयर एंड कोमिंगल योर होम और योर प्रॉपर्टी विद देयर्स. अब मैं आता हूं रूल 153. इट इज द राइट ऑफ एन एडवोकेट टू अंडरटेक द डिफेंस ऑफ ए पर्सन अक्यूज्ड ऑफ ए क्राइम. अब यहां हम रुक जाते हैं. जब हम इस प्रोफेशन में आते हैं, एंड perhaps throughout this profession, हमें यह कहा जाता है कि भाई वकील जो है वो तो चोरों के लिए भी आता है. ये कौन सा प्रोफेशन है, आप तो हराम की घर पे ले जा रहे हैं. वो यार तुम्हारे तो सारे क्लाइंट झूठे हैं. चंद महीनों पहले मैं अपने वालिद साहब के साथ गया था किसी दावत पे, उनके दोस्त थे कुछ, हर रोज उनके साथ वॉक करते हैं. वहां एक कारोबारी आदमी भी था जिनकी कोई स्टील मिल है, बहुत बड़ा स्टील का कारखाना है. तो हम जब अंदर जा रहे थे, वो साहब बाहर आ रहे थे, और मेरे वालिद साहब के सामने उन्होंने कहा कि भाई अपने बेटे को समझाओ, ये गलत लोगों के लिए आता है केसेस में. मैं चुप हो गया मुरावत में, मैंने कुछ नहीं कहा. लेकिन दिस रूल, व्हाट डज दिस रूल टेल यू एंड व्हाट आर बैरिस्टर्स टॉट? वहां एक रूल है, कैब रैंक रूल. कैब वा कहते हैं टैक्सी को, रैंक कहते हैं टैक्सी स्टैंड को. वहां एक टैक्सी स्टैंड रूल है वकीलों के लिए जो कोर्ट जाते हैं, क्योंकि वहां की टैक्सियों पे कानूनी पाबंदी है कि किसी ने हाथ ऊपर किया टैक्सी स्टैंड पे और आप नहीं रुके, या रुक के आपने उसको सवारी नहीं दी, तो आप पे फाइन होगा. बहुत से पब्लिक ट्रांसपोर्टर्स हैं, टैक्सी वाले हैं या रिक्शे वाले हों, कहते हैं भाई सामने ही तो है, ये तो बहुत छोटी सवारी होगी, मैं तो कोई एयरपोर्ट तक किसी को ले जाना है, ये तो बहुत ही छोटी सवारी है, इट्स नॉट वर्थ इट, मैं आपको नहीं दूंगा. बैरिस्टर्स के लिए एक कैब रैंक, एक टैक्सी स्टैंड रूल है. कोई हाथ ऊपर करे, कोई आपके चेंबर आए केस लेके, अगर वो आपकी एरिया ऑफ एक्सपर्टीज है, यू हैव टू एक्सेप्ट दैट ब्रीफ. क्योंकि अगर आप एक्सेप्ट नहीं करेंगे, आप इनको दे देंगे, तो बोलेगा यार मैं तो उमर साहब को जानता हूं, वो शकी हो जाएगा, क्यों इसने ये ब्रीफ नहीं ली, क्या खराबी है इस ब्रीफ में. यू विल, विदाउट इंटेंडिंग टू, यू विल प्रेजुडिस दैट क्लाइंट्स ब्रीफ, यू विल प्रेजुडिस दैट क्लाइंट. तो ये रूल आपको क्या कह रहा है, रूल 153, एंड आई रीड इट. इट इज द राइट ऑफ एन एडवोकेट, राइट आप सब लोग का हक है, आप किसी को भी रिप्रेजेंट कीजिए.
किसी को भी रिप्रेजेंट कीजिए, लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि आपकी ड्यूटी है कि वो क्लाइंट आपको जो कुछ भी कहे आप वही कहें कोर्ट में। नहीं, यू आर एन इंडिपेंडेंट प्रोफेशनल, प्लीज अंडरस्टैंड दैट। योर ड्यूटी, योर फॉरमोस्ट ड्यूटी इज टू असिस्ट द जज, टू असिस्ट द कोर्ट। यू आर द एक्सपर्ट इन द कोर्ट रूम, नॉट द लिटिगेंट। देयरफॉर अगर किसी दावत में आपको कोई कहता है कि आप लोग तो सब लोग के लिए आ जाते हैं, जी हां, ये हमारा ना सिर्फ हक है, ये हमारी ड्यूटी भी है। अगर हमारी एक्सपर्टीज है, इफ समवन इज अक्यूज्ड ऑफ मर्डर एंड रिसेंटली एक बहुत फेमस सेलिब्रेटेड केस था नूर मुकद्दम बीबी का, जो ट्रेजिक मर्डर हुआ, उसमें सोसाइटी के लोगों ने तनकीद की कि जो वकील अक्यूज की तरफ से आएगा उसके लिए ऐसी फीस तो हराम है। और ऐसे ही वकीलों की वजह से तो ये चीजें होती हैं, क्योंकि ऐसे ही वकील तो इनको कोर्ट से छुटवारा देते हैं। काइंडली इग्नोर सच इंसल्टिंग एलिगेशंस, बिकॉज योर रोल इज टू मेक श्योर दैट नो मैन एंड नो वुमन इज कंडेम्ड अनहर्ड, एंड यू आर द वॉइस ऑफ दैट पर्सन हु हैज बीन अक्यूज्ड। यू आर नॉट रिक्वायर्ड टू लाई फॉर द अक्यूज्ड, बट व्हाट यू आर रिक्वायर्ड टू डू बेस्ड ऑन द फैक्ट्स दैट यू नो एंड द लॉ दैट यू नो इज टू इन्फॉर्म द कोर्ट। बहुत से ऐसे केसेस हैं जहां मौत की सजा नहीं, लाइफ इंप्रिजनमेंट हो जाती है। दैट इज द रोल ऑफ द एडवोकेट कि सर इनको मौत मत दें, इनको आप लाइफ इंप्रिजनमेंट दें। मेनी एडवोकेट्स एट द आउटसेट स्टेट दैट दे डोंट लाई टू द कोर्ट। रिमेंबर, नॉट एवरीबॉडी इज प्रिविलेज्ड इन सोसाइटी। सब कोई उस सरदकार की तरह नहीं है जो बड़ी बड़ी गाड़ियों में आके, अच्छे अच्छे स्कूलों में आके पढ़ते हैं। देर आर मेनी पीपल ऑन द स्ट्रीट्स हु हैव टू बेग, हु हैव टू प्रोटेक्ट देयर चिल्ड्रन, एंड फॉर दैट दे समटाइम्स अनफॉर्चुनेटली हैव टू कमिट अ क्राइम। व्हेन सच पर्सन्स अपीयर इन कोर्ट अक्यूज्ड, दे विल नीड योर लीगल एक्सपर्टीज। जिसका मोबाइल फोन चोरी हुआ है 4 लाख रुपए का, और आप आते हैं किसी अक्यूज की तरफ से जिसने वो मोबाइल फोन चोरी किया है क्योंकि उसको अपनी बच्चियों को खाना खिलाना है, यू हैव टू कीप इन माइंड दैट इट इज योर राइट, बट इट इज ऑल्सो योर ड्यूटी। एंड आई रीड दिस नाउ, इट इज द राइट ऑफ एन एडवोकेट टू अंडरटेक द डिफेंस ऑफ ए पर्सन अक्यूज ऑफ अ क्राइम रिगार्डलेस ऑफ हिज पर्सनल ओपिनियन एज डिस्टिंग्विश्ड फॉर नॉलेज एज टू द गिल्ट ऑफ द अक्यूज। Otherwise, innocent persons and victims merely of suspicious circumstances might be denied a proper defense. Having undertaken such a defense, an advocate is bound by fair and honorable means to present every defense that the law of the land permits, to the end that no person may be deprived of life or liberty except by the due प्रोसेस ऑफ लॉ। आप ही हैं वो एक टूल जो ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ दिलवाएंगे थ्रू द कोर्ट्स। सो प्लीज इग्नोर सच इंसल्ट्स एंड कंटिन्यू टू कमिट योरसेल्फ टू दिस नोबल प्रोफेशन। अब आते हैं हम एक बहुत ही जबरदस्त पहलू पे, वो है फीस की फिक्सेशन, जिससे हम सबको मोहब्बत है और होनी भी चाहिए। और उसके हवाले से फिक्सिंग ऑफ फीस पे जो है, मैंने, आई बी ऑनेस्ट, मुझे बड़े अरसे से पता नहीं था, लेकिन जब मैंने ये रूल्स पढ़े तो एक सेट क्राइटेरिया बनाया गया है। मुझे याद है कि जिस फर्म में मैं आज पार्टनर हूं, जब मैं आया था तो मेरे जो सीनियर पार्टनर थे जिन्होंने मुझे एक्सेप्ट किया था एज पार्टनर, तो उन्होंने कहा था कि बरकरार मैं दो चीजों पर इंटरफेयर करूंगा, एक तो एथिक्स पे और दूसरा फीस पे, किसकी कितनी खाल उतारनी है मैं जानता हूं। और मुझे उनके अल्फाज अब तक याद हैं। अब रूल 154 में क्या लिखा है, इन फिक्सिंग फीस
Advocates should avoid charges which overestimate their advice and services as well as those which undervalue them. ना अपने आप को underestimate कीजिए अपने charges को या अपनी काबिलियत को, ना आप overestimate कीजिए. It goes on to say, a client's ability to pay cannot justify a charge in excess of the value of the service, though his property may justify a lesser charge or even none at all. इस तरह हम कहते हैं कभी कभी, आज तो दफ्तर में मोटा मुर्गा है, कितनी खाल उतारे. This rule tells you कि भाई आप उसकी capacity to pay की बुनियाद पे आप मत उन्हें चार्ज करें, या उसकी वैल्यू ऑफ प्रॉपर्टी की बुनियाद पर. यार तुम तो करोड़पति हो, तुम्हें यार 2 लाख की फीस नहीं दे पा रहे हो, आप ऐसा मत कीजिए. ऐसे क्लाइंट जरूर आएंगे एंड मेनी टाइम्स इन योर प्रोफेशन आपको ये ऐसी फीलिंग होगी. जब मैं शुरू में इस प्रोफेशन में आया था तो एक सर्विसेज का एक मैटर आया था मेरे पास, जहां एक यंग अफसर आए थे. उन्होंने मुझे कहा कि मेरी कस्टम्स में मुझे नौकरी मिली है अभी एग्जाम पास करने के बाद, लेकिन मुझे गलत कोटे में डाला है, मेरा अर्बन कोटा आता है एंड देयरफॉर मेरी फर्स्ट चॉइस थी पुलिस की. तो आपने केस किया है सक्सेसफुली, आप वही पिटिशन दाखिल कीजिए और मुझे भी उसी तरह पुलिस का मुझे कोटा चाहिए, मेरी फर्स्ट प्रेफरेंस पुलिस थी. फॉर सम रीजन ऑल्दो वो केस आइडेंटिकल था, I lost that case in 5 minutes. जज साहब ने कहा, सुमरो साहब, I did not accept कि आप ऐसी arguments कोर्ट में करेंगे. ये सुन के मैंने फाइल बंद कर दी. मैंने योर लॉर्डशिप, देन आई हैव नथिंग मोर टू से. तो वो केस डिसमिस हो गया. जैसे ही मैं बाहर आया तो जो मेरा क्लाइंट था, हु वॉज ऑल्सो वेरी यंग मैन, नहीं उनको नौकरी मिली थी कस्टम्स में, उन्होंने मुझे बड़े इंसल्टिंग तरीके से कहा कि तुम्हें तो कुछ आता नहीं है, मुझे पाकिस्तान का सबसे बेहतरीन वकील चाहिए सुप्रीम कोर्ट के लिए. क्योंकि यह केस डिवीजन बेंच हाई कोर्ट के सामने लगा था तो अपील जो थी डायरेक्टली सुप्रीम कोर्ट जाती. सो आई थॉट टू माय हेड, मैंने सर खुजाया, उन्होंने यार मेरे 1.5 लाख रुपए की फीस में इन्होंने 4 दिन लगा दिए, अब यह कह रहे हैं कि पाकिस्तान का सबसे अच्छा वकील कौन होगा. तो मैंने उनको बता रही, मेरी नजर में तो 2 नजर आते हैं, मिस्टर खालिद अनवर साहब हैं, दूसरे हफीज पीरजादा साहब हैं जो उस वक्त हयात थे. तो उन्होंने पता नहीं किसी से मशवरा किया और उन्होंने कहा कि भाई मुझे तो बैरिस्टर अब्दुल हफीज पीरजादा साहब की फीस मैं दूंगा. अल्लाह हफीज साहब को जन्नत नसीब करे. लेकिन जब मैं उनके पास वो केस ले गया था तो उन्होंने जब केस पढ़ा, उन्होंने कहा बेटा केस तो सही आपने बनाया है और मैं केस एक्सेप्ट करूंगा. अब ये देखें हफीज साहब और सीनियर प्रैक्टिशनर्स की थिंकिंग और ट्रेनिंग. उन्होंने क्लाइंट को बुलाया, मेरे ख्याल 5 सेकंड में सिर्फ ये कहा कि ये जवान एडवोकेट जो है मुझे असिस्ट करेंगे, इनकी फीस ये होगी और ये मेरे साथ इस्लामाबाद चलेंगे और आप इनको उसी होटल में ठहराएंगे जिस होटल में मैं ठहरूंगा. मैं नया नया प्रैक्टिशनर था, मुझे 3 साल हुए थे प्रैक्टिस करते हुए. सरीना होटल की 35,000 रुपए की रात का किराया मैं तो नहीं दे सकता था. तो ये उन्होंने ना सिर्फ मेरी इज्जत भी कराई, आई थिंक इन द फिक्सिंग ऑफ फीस वी हैव टू रिमेंबर दैट एट डिफरेंट स्टेजेस इन आवर लाइफ हम डिफरेंट फीस चार्ज कर सकेंगे. और आगे जो क्राइटेरिया बताया गया, ये सारा जो मैंने आपको बैकग्राउंड बताया फीस चार्जिंग का, ये इफ यू अप्रिशिएट द 6 क्राइटेरिया जो हमें दिए गए हैं ऑन हाउ मच फीस यू ऑट टू चार्ज एंड ऑन व्हाट बेसिस, दिस विल हेल्प यू इन डिटरमिनिंग द अमाउंट ऑफ फी. इट इज प्रॉपर टू कंसिडर 1, द टाइम एंड लेबर रिक्वायर्ड, द नॉवल्टी एंड डिफिकल्टी ऑफ द क्वेश्चंस इन्वॉल्व्ड एंड द स्किल रिक्वायर्ड प्रॉपरली टू कंडक्ट द केस. कितना टाइम आपका जाएगा इस ब्रीफ में, क्या ये उस किस्म की ब्रीफ है कि एक नया लॉ पॉइंट है, या ये उस किस्म की ब्रीफ है जहां बहुत ज्यादा रिसर्च करनी पड़ेगी. अगर ये उस किस्म की नौयत का केस है
तो उसके मुताबिक आप अपनी फीस चार्ज कर सकते हैं और करनी चाहिए. इट टेक्स अ लॉट ऑफ टाइम एंड अ लॉट ऑफ लेबर. अगर एक नॉवल केस है, एक न्यू पॉइंट है, देन यू मस्ट फैक्टर दैट इनटू द कंसिडरेशन. नंबर टू, whether the acceptance of employment in a particular case will preclude the advocate's appearance for other cases. अगर आप ये ब्रीफ लेते हैं, एक्सेप्ट करते हैं एज ए प्रोफेशनल, इस ब्रीफ की वजह से क्या आप दूसरे केसेस नहीं ले सकेंगे? इसमें दो तीन पहलू हैं. एक तो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट का भी कभी कभी पहलू आ जाता है. वो क्या, अगर आपने एक क्लाइंट की तरफ से ब्रीफ ले ली जिसके 15 और पोटेंशियल क्लाइंट्स के साथ झगड़ा है और वो 15 आपकी तरफ आ सकते हैं या शायद लाजमी आए, सो इन एक्सेप्टिंग दिस वन ब्रीफ विल यू नॉट बी एबल टू डू ऑल दोज अदर केसेस. इसका जनरल पहलू ये भी है कि अगर आपने ये केस एक्सेप्ट किया, will it prevent you from taking lots of other cases because once again of the time and labor required. To ye bhi ek factor apne zehen mein rakhiye jab aap sochte hain ki bhai ye jo client aaya hai main inko kitni legal and professional fee charge karunga. Thirdly, okay, I've been asked that we should perhaps take a 10-minute break, so let me finish this point on fixation of fees and then we can take a 10-minute break. Teesri baat, the customary charges of the bar for similar service. Customary charges kya hote hain, jo amuman bar mein jis kisam ki fees advocates charge kar rahe hain. Is case Pakistan mein I don't know how relevant that is, lekin Britania mein jahan barristers fees charge karte hain, wahan ki bar councils fees pe itni sakhti karti hain. Agar maine 50 lakh liye case mein, jab usi nohiyat ke case mein log 15 le rahe hain, so there will be fines. Yahan wo system nahi hai, but nonetheless the rule is not irrelevant because you can ascertain from your colleagues at the bar what kind of fees, what nature of fees, what is the approximate figure of fee that they are charging for this type of a case. Chauthi baat, the amount involved in the controversy and the benefits resulting to the client. Kitna controversial point hai, aur अगर ये पॉइंट आपने सक्सेसफुली आर्ग्यू कर लिया तो क्लाइंट को कितना बेनिफिट है. दिस इज ऑल्सो एन एलिमेंट टू कीप इन माइंड व्हेन यू कोट योर प्रोफेशनल फी. पांचवी बात, द कंटिजेंसी और द सर्टेनिटी ऑफ द कॉम्पेंसेशन. दिस रूल आई थिंक एसेंशियली इज रिफरिंग टू द लाइकलीहुड कि आपको यहां से फीस मिली भी है कि नहीं. बहुत से क्लाइंट्स हैं जो थ्रू आउट योर प्रोफेशन कहेंगे साहब जिन्हें मरने का सवाल है, कल मेरे घर पे बुलडोजर लग जाएगा, आप बस मुझे काइंडली स्टेटस को का या स्टे ऑर्डर दिलवा दीजिए या काइंडली मेरी बेल करवा दीजिए, इंटरिम हो जाए, बस मैं आपकी फीस लेके आता हूं. द लाइकलीहुड कि आपको मिलेगी क्या,
एलएलबी कर रहा है, इसके एटिकेट्स कैसे हैं, इनका बैकग्राउंड कैसा है, एंड देन दे वुड इनवाइट दैट पर्सन टू बिकम अ मेंबर ऑफ दैट पर्टिक्यूलर इन. जब इंग्लैंड में लॉ ग्रेजुएट्स की मकदार बढ़ गई तो उन्होंने बैरिस्टर्स के लिए फिर इम्तिहान इंट्रोड्यूस किए. तो जो मैं चीज आप लोगों को कन्वे करना चाह रहा हूं कि वो सिर्फ एक कप चाय की नहीं है, वो एक तौर तरीका है, एक सिस्टम ऑफ वैल्यूज है. एंड यू कांट फॉरगेट दैट. इफ यू वॉन्ट टू स्मोक अ सिगरेट, स्टेप आउट ऑफ द बार रूम इफ देर इज अ सीनियर देयर. If you want to smoke a cigarette, do it quietly in a corner of that bar room if the heat is too much outside in the summer months. If you want to sit cross-legged, if you want to share jokes with your friends, step outside. Find another corner. And if you can't find that corner, wait for your moment. It will come. But don't disrespect the traditions at the bar. And remember that these rules that are framed also envisions that you be respectful to your seniors. I now come back to our conduct in the courtroom. And I think we'll start with rule 156. Yaar, ye mic jo hai, ye zara inconsistent hai. Aap dekh sakte hain isko, please. Hello. Aa rahi hai aap logon ki awaaz? हेलो हेलो ठीक. थैंक यू. रूल 156 जो है, आई थिंक दैट्स रियली इंपॉर्टेंट बिकॉज इट कवर्स दैट एस्पेक्ट. इट कवर्स दैट एस्पेक्ट ऑफ वेरी आवाज जो है. हेलो हेलो हेलो, आवाज आ रही है आपको पीछे? नहीं. हेलो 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 Thank you.